सुबह से गला खराब है, दवा लेने की जरूरत नहीं है। बस ये 2 लौंग मुंह में रख लो। अगर आपको सूखी खांसी या गले में खराश है, तो ये नुस्खा कमाल करेगा। 2 लौंग लीजिए, उस पर थोड़ा सा सेंधा नमक डालिए और धीरे धीरे चूसिए। 2-3 मिनट में गले को राहत मिलेगी और खांसी धीरे धीरे कम हो जाएगी। ये एक पुराना और टेस्टेड रेमेडी है, जो आज भी उतना ही असरदार है। और हाँ, ये सिर्फ सिम्टम नहीं, इन्फेक्शन को भी कंट्रोल करता है। ऐसे ही और देसी नुस्खे के लिए चैनल को जरूर फॉलो करो और कमेंट करो। लॉन्ग पावर।